कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रहा है, कॉल आने पर साउंड नहीं आ रहा है। हेलो गाइस, मेरा नाम है चेतन, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपके मोबाइल में भी जो है कॉल आ रहा है लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा, साउंड है वो यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से प्रॉब्लम है वो यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं, क्या सेटिंग आप अपने मोबाइल में करेंगे ताकि आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, वो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाली है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आ रहा है, साउंड प्रॉब्लम आ रहा है। तो आज कुछ मैं आपको बताता हूं कि क्या सेटिंग करना चाहिए। तो गाइस सबसे पहले तो गाइस आप अपने मोबाइल फ़ोन में जाएंगे, यहाँ पर सेटिंग्स में मोबाइल का जो सेटिंग्स होता है वो यहाँ पर ओपन कर देंगे। सेटिंग्स ओपन करने के बाद में गाइस यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए वो यहाँ पर देखिए। दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, कहीं भी ऊपर नीचे कहीं भी साउंड एंड वाइब्रेशन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। साउंड एंड वाइब्रेशन इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में गाइस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ साइलेंट मोड। ओके, साइलेंट मोड ऑन है इस तरीके से। तो दोस्तों इसको आप बंद कर देंगे, साइलेंट मोड को यहाँ पर बंद कर देंगे। इसके बाद में गाइस यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन चेक कर लेना है, यहाँ पर आपको दिखा देता लिखा हुआ मिल जाएगा डो नॉट डिस्टर्ब। इसको ये वाला ऑप्शन आपको देख लेना है, डो नॉट डिस्टर्ब, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में गाइस ये वाला ऑप्शन अगर ऑन है ना तो इसको आप ऑफ कर दीजिए, मतलब बंद कर दीजिए। ये वाला ऑप्शन चालू है ना तो इसको आप बंद कर देंगे। तो चलो गाइस यहाँ पर मैं बंद कर देता हूँ। जैसे ही मैं बंद कर देता हूँ, ओके ये सेटिंग बंद कर देना, ऑन है तो बंद कर देना आपके मोबाइल में। इसके बाद में गाइस यहाँ पर आपको मिल जाएगा रिंगटोन का आवाज़। ओके, इसको आप फुल कर देंगे, इस तरीके से फुल कर देंगे। ओके, इतना करने के बाद में गाइस यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा वो आपको बताता हूँ। हमने जो है रिंगटोन आवाज़ फुल कर दिया, इसके बाद में डो नॉट डिस्टर्ब को ऑफ कर दिया, इसके बाद में साइलेंट मोड को भी यहाँ पर ऑफ कर दिया। इतना सेटिंग आपको कर लेना है। इसके बाद में गाइस यहाँ पर आप कॉल लगा के देख सकते हैं, आपका साउंड है वो यहाँ पर आना, मतलब साउंड है वो यहाँ पर आएगा, आवाज़ है वो यहाँ पर आएगा। आपको दिखा देता हूँ जैसे मैं कॉल करता हूँ इस वाले फ़ोन से, तो देखना गाइस यहाँ पर। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो आवाज़ है वो यहाँ पर आ चुका है, साउंड है वो यहाँ पर आ चुका है। तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम है वो यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल को भी प्रेस कर देना। तो चलो अगले वीडियो में मिलते हैं। तो गाइस तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।